गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। और मैं अपने हाथ नहीं दिखाने वाली, ठीक है। तो मेरे हाथ में वैसे भी नहीं दिखाने वाली। तो भाई मैंने जब अपनी अनबॉक्सिंग वीडियो करी थी, थोड़ा सा इधर करने पे जीन्स आ रही है। जब मैंने अपनी अनबॉक्सिंग वीडियो करी थी तो आपने कहा था सिर्फ 2 3 4 चीज़ें, इतनी कम अनबॉक्सिंग वीडियो में। तो मेरे पास और चीज़ें हैं, एक पूरी बास्केट भर के क्यूट क्यूट मिनी पैकेजेस और एक बड़ा पैकेज जो मैंने उस वीडियो में नहीं कर पाई थी बिकॉज ऑफ सम रीज़न। तो मैंने उस वीडियो में नहीं करे थे जानबूझ के, कि मुझे लगा था ज़्यादा बड़ा टाइम लैप्स हो जाएगा। मैं सोचा था सेकंड पार्ट में करूँगी और सेकंड पार्ट आ गया है। तो इतने सारे हैं, इतने सारे छोटे छोटे एंड एक बड़ा वाला। ये वही बॉक्स है क्योंकि मैंने उसी वेबसाइट से मंगाया है, उसी साइट से मंगाया है, तो ऑब्वियसली वही होगा ना। ये तो मैंने उसी साइड, यार मेरी मेहंदी लगी हुई है, आपको दिख जाएगा। मेरा आज कथक का एग्ज़ाम था तो उस वजह से मेरी मेहंदी लगी हुई है एंड वो पोर्चुगल ड्रेस सब होता है तो मैं हटा भी नहीं पाई यू नो। तो ये हमारा पूरा बास्केट है, इसको हम पहले खोलें या फिर बड़े वाले को? ऑब्वियसली बड़े वाले को। मुझे लग रहा है कि मैं बड़ा वाला मिनी पैकेजेस पहले खोल लेती हूँ, बड़ा वाले में कुछ अच्छा है क्योंकि मैंने ये मीशो से मंगाया है। ये 2 चीज़ें हैं लाइक एडिक्टेड टू मीशो। तो गाइस ये मैंने ना अपने कल वाली वीडियो में बनाया था जो कि मैं पोस्ट करना भूल गई, तो मैं कर दूँगी। तो ये मैं अपनी कल वाली वीडियो में की चेन बनाई थी, जो बीड्स मेरे पास नए आए हैं। जैसे मेरे रैबी है, ये मेरा ही रिबन है, मैंने बाहर से नहीं लाया है। तो फटाफट से हम स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग। और मैंने इस बार सोचा कि हमें बेड पे नहीं इसको खुद करना चाहिए, तो हम इसको नॉर्मली करने वाले हैं, ठीक है। फर्स्ट इज लाइक, मैं इसको थोड़ा सा साइड कर दूँगा कैमरा को। पहली चीज़ है हमारी ये, एंड ये सबसे बड़ा वाला नहीं है ना, देख इसमें हम पहले वाला देख लेते हैं इसमें क्या है। डोंट नो एनीथिंग क्या है। तो हम कटर से इसको कट करके सारा कुछ खटा कर देंगे। मेरे को लगा कि इसको सिजर्स से करना चाहिए, सिजर्स से करते हैं। मेरी घटिया वाली सिजर बिकॉज यार ब्लेड शार्प, हमें वो वाली नहीं यूज करनी। मैंने ना लाइक बहुत सारी की चेन मंगाई हैं। यस इट्स अ की चेन, सो आई हैव अ की चेन गाइस विद मी। तो मैंने ना इतनी सारी की चेन्स मंगाई थी, तो ये वाली मैंने बहुत सुंदर वाली मंगाई है। मेरे हाथ को मत देखो यार, ऐसे करके बनाऊँ। तो ये वाली मैंने बहुत सुंदर की चेन बनाई है और मेरी फ्रेंड मुझे मैसेज कर रही है, देखिए कितनी क्यूट है। देखो एक यूनिकॉर्न इस बबल के ऊपर नाच रहा है, लाइक डांस कर रहा है। एंड जब इसको शेक करिए तो क्यूट 100 बबल्स आ जाते हैं, बहुत ही प्रिटी है। इसके बैंड पर लिखा है हैप्पी मोमेंट्स। वैसे मैंने ये पिंक नहीं मंगाई थी, लाइक उसमें रैंडम कलर चॉइस थी, तो मैंने रिस्क लेकर ये वाली मंगाई है। वैसे मैंने पिंक ही मंगाई थी बट थोड़ा सा डिफरेंट शेड था, बट मुझे ये ज़्यादा अच्छी लग रही है। एंड ऑब्वियसली मैं सरप्राइज़ नहीं हुई क्योंकि मुझे पता है ये मैंने मंगाई है। सो गाइस मेरे को ना एक प्रॉब्लम है, मैंने ये वाली तो चलो मैंने रिसेंटली मंगाई थी, अब जो बाकी जितने भी हैं वो मैंने 4 6 5 महीने पहले मंगा के रखे हुए हैं और अभी तक वो इधर ही हैं। तो आई डोंट नो इवन कि क्या होने वाला है। तो हमारी फर्स्ट चीज़ तो इधर है, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता कि उसके अंदर क्या है। मेरे को ये पता था इसलिए सेफेस्ट ऑप्शन मैंने चूज़ कर लिया, बाकी सब मुझे कुछ भी नहीं पता है। तो हम द सेफेस्ट के बस ब्लाइंड फोल्ड ले जाते हैं। मम्मा आना मत वीडियो में, ओके। सो मैं इसको जस्ट ऐसे यूज़ कर रही हूँ कि सबसे छोटा है ये। आई डोंट नो इसमें क्या है, ये भी मुझे कीचेन ही लग रही है, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता इसमें क्या है। ओ माय गॉड, इसको हमें कट करना पड़ेगा और 100 घंटों का काम है। गाइस मैं आपके सामने खोला खाली कर रही हूँ, अगर आप कहो कि मैंने ये खुद डाल दिए हैं इसमें। एंड नॉर्मल पैकेज नहीं थे, इतने छोटे पैकेजेस हैं, एक्चुअली बड़े थैले में इतनी छोटी छोटी से आए थे। हमें कलेक्ट को यार मैंने सारी कीचेन्स ही मंगा, मेरे को ना अपने कबर्ड्स पर, सारे कबर्ड्स पर बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन करनी थी। तो मेरे कैमरा किसी साइड हुआ, हाँ, तो मुझे ऑर्गेनाइजेशन करनी थी, तो मैंने उसके लिए बहुत सारी कीचेन्स मंगाई थी कि मुझे बहुत सारी कीचेन्स चाहिए थी क्योंकि मुझे अपने पूरे रूम के हर कबर्ड की एक एक सेक्शन पे एक कीचेन चाहिए थी। तो मैंने अपने पाउचेस के लिए, अपने ऑर्गेनाइजर्स के लिए, अपने कबर्ड्स के लिए बहुत सारी कीचेन्स मंगा रखी है। वो तो मैंने रिसेंटली मंगाई क्योंकि मुझे याद नहीं था मैंने इतनी सारी मंगाई है। मेरे को जब भी ऑनलाइन कुछ दिखता है तो मैं सबसे पहले कीचेन पे सर्च करने जाती हूँ, ना मेरे पास आ जाता है कैसे क्लिक का बटन दब जाता है, तो पता नहीं कैसे ऐड टू कार्ट का बटन दब जाता है, फिर ना कब। तो ये हमारी वाली किचन है, ये बहुत सुंदर है यार। तो मैं इसको भी साइड रख रही हूँ, मैं इसको पैकेजेस के साथ ही साइड रख रही हूँ। वैसे वैसी तो नहीं है जैसे मैं चाहती थी, बिकॉज मैंने एक कलरफुल यूनिकॉर्न मंगाया था बट
मेरे को कुछ भी नहीं पता है, लाइक अमेज़ोन पे ये सब चीज़ मंगाने का यही डिसएडवांटेज होता है। बट यार एक नया सरप्राइज़ है, तो अब मैं ये वाला खोल रही हूँ जो मेरे अर्जेंटली हाथ में आता है। सो हम इसको खोले। मुझे लग रहा है कोई कीचेन वीचेन ना टूट ना जाए, बिकॉज मैंने आधे से ज़्यादा तो कीचेन ही मंगा के रखी हैं, मुझे बस इतना याद है। एंड गाइस अभी मेरे साथ बहुत सारे, अभी मैं इतनी ज़्यादा आर्ट वीडियोस बनाऊंगी, क्योंकि अब आप कह रहे थे कि व्लॉग नहीं आ रहा, अभी मेरी बुआ आ रही है तो व्लॉग ही व्लॉग आएंगे, व्लॉग है ना। तो मैंने ये वाली मंगाई है कि ये कब मंगाई मैं, ये क्यों मंगाई मैंने, ये ओह शिट, मैंने ये वाली मंगाई भी नहीं है, पता नहीं कहाँ से आई है। वाली मैंने नहीं मंगाई, हम इसको साइड रखते हैं। ये वाली मैंने नहीं मंगाई, मैंने एक प्रॉपर गिटार पे अपना नेम कस्टमाइज करके मंगाई है, ये मैंने मंगाई भी नहीं है यार, शिट। लाइक अभी तक वो 2 कीचेस बहुत प्रिटी थी, मैंने नहीं मंगाई थी, बट ठीक है बकवास जी किया है, मैंने अपनी नाम वाली मंगाई दिया है, लाइक सीरियसली। चलो हम आगे बढ़ते हैं, मैं इसमें सिर्फ कीचेन खोलने वाली हूँ, तो आप भी बोर होने वाले हो, मैं भी बोर होने वाली हूँ। खोलने में मज़े आते हैं यार, बट अंदर जो चीज़ें निकलती है अगर वो अच्छी ना हो तो पूरा मज़ा मेहनत लग जाती है। जो अब मैं इस पर हैप्पी होने वाली हूँ, मुझे कुछ अच्छी नहीं लगा रही है। ओह शिट, ये एक काइंड ऑफ बनी निकल रहा है इसमें से, बहुत अच्छी है यार। मेरा इंप्रेशन इतना अच्छा इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थकी हुई और मैं ये रात को 2 बजे बना रही हूँ, 2 बजे टाइम, मैं आपको स्क्रीनशॉट भेजूँगी मेरा नंबर, ठीक है, मेरा वाईफाई पासवर्ड उसमें ना आ जाए। तो ये बहुत क्यूट सा बनी है जो कि एक जार से हैंग अप करेगा, मुझे बहुत अच्छी लगी, पर मैं इंप्रेशन शो नहीं कर पा रही यार, मैं क्या करूँ। हम फटाफट आगे बढ़ते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं और बहुत ज़्यादा टाइम, बहुत सारे पार्सल्स है, फटाफट करना पड़ेगा। ओ मेरे को लग रहा है कि इसमें ना मैंने इतनी भी किचन्स नहीं मंगाई थी, मैंने और भी चीज़ें मंगाई थी, तो ये मुझे सबसे बड़ा लग रहा है। मुझे लगता है इसमें किचन होने वाली है, ये तो बॉक्स में किचन निकलेगी, मुझे कुछ भी नहीं पता है। एंड मैं इतने ज़्यादा ना पार्सल्स खोल ओह शिट, ये मैंने मंगाया था। सो बेसिकली मैंने वेट वाइप्स नहीं मंगाए हैं, ये पता नहीं क्यों आई है वेट वाइप्स। मैंने नेल्स मंगाए थे नेल आर्ट करने के लिए, मैं इस पर नेल आर्ट करने वाली हूँ एक्रेलिक पेंट्स का यूज़ कर। लाइक नेल आर्ट में पता नहीं कौन सी लाइक रैंडम पर्ल्स और चीज़ों का यूज़ कर नेल आर्ट करने के लिए मैंने ये नेल्स मंगाए थे। एंड मुझे लाइक मैंने ना ये बहुत अच्छे नेल्स मंगाए हैं और मैंने वेट वाइप्स दिए साथ में, एंड मुझे अच्छा लगा। मैं किसी भी चीज़ का प्राइस नहीं बताने वाली, आई एम नॉट टेलिंग यू द प्राइस। तो इट्स गुड, इससे मेरे चेहरे पे थोड़ी खुशी आई है, गुड। नेक्स्ट लाइक अब हम इसको फाइनली चूज़ करते हैं, लाइक ऐसे ये वाला। मैंने सारे ना ऐसे रखे थे, लाइक कितने पैकेजेस हैं, हज़ारों लाखों, बट बहुत टाइम लग जाएगा ना, अभी 8 मिनट टूट गई, मुझे लगा सच्ची टूट गई, glitter निकल गया। ये मेरे को अपने लिए ना, बाकी सब तो मैंने चलो ऐसी सोच के मंगाई थी, पर ये जो एकदम सेम आई है, बहुत अच्छा कलर है, कॉम्बिनेशन देखो ब्लू और येलो का, और ये इतनी सुंदर ग्लिटर वाली क्यूट सी छोटी बॉटल है कांच की। तो मेरे को अपने जो टेबल पे मेरा ना एक लाइक इन द फ्रंट कबर्ड है, मेरा जो फ्रंट वाला कबर्ड है जिसमें सारी आर्ट सप्लाईज रहती है, मैं इनमें से चूज़ करूँगी सबसे स्पेशल वाली और अपने आर्ट सप्लाईज वाले इसमें रख दूँगी, एक इसके लिए भी मुझे, बाकी उन दोनों के लिए भी चाहिए, फिर मेरी अलमारी के लिए भी चाहिए, ठीक है। मुझे बहुत सारी चाहिए, फिर इनके अंदर बहुत सारे क्यूट पाउचेज है सेक्शंस वाले एंड बहुत सारे ऑर्गेनाइजर्स, तो मैं उसके अंदर भी लगाने वाली हूँ और उसमें रखने भी वाली हूँ जो बच्चे की बहुत सारी हैं यार। तो अभी तक हमारी ये सिर्फ कीचेन्स तो इतने सारे हैं अभी भी। ओके शायद अब आप कहीं से आपको संतुष्टि मिल जाए, यू वुड बी हैप्पी कि मैं ज़्यादा पैकेजेस खोल रही हूँ। मेरे को लग रहा था कि मुझे उसी वाले में कर लेना चाहिए क्योंकि इतना भी लंबा नहीं हुआ था। इसको खोलने वाली हूँ, मुझे नहीं पता, प्लीज़ वो वाली निकले। अब आप यार ये क्या है, तो अब आप कहोगे कि ये दो तो सेम लग रही हैं एकदम, बस कलर डिफरेंस है। नहीं, इसमें स्टार है, इसमें बॉल है। ये कलर्स मुझे ये वाली लाइक अभी ये वाली और भी निकलेंगी क्योंकि मुझे इनके कलर्स बहुत पसंद आए हैं और मैं कीचेन की दुकान में आपको ना कीचेन से हाथ में लगा के दिखाऊंगी। तो मेरे को ये वाली ना बहुत पसंद आ गई थी, क्यूट रेजन बॉटल्स। सो अगर आपको सर्च करनी हो तो यू कैन सर्च रेजन ग्लिटर बॉटल कीचेन,
ग्लास बॉटल की चेन्स, तो ये बहुत इजीली मिल जाएंगे। मैंने यही सर्च किया था, फालतू में कुछ भी सर्च करके रहती हूँ। की चेन से बेस्ट आ जाएगा। तो अभी 4 बचे और वो बड़ा वाला बचा है। सो कुछ चाहिए मम्मा? आप मेरे को देख के शर्मा हंस रही हो यार। ओके सो अब ये वाला हम खोलने वाले हैं। वो वाली बहुत सारी निकलने वाली है, मुझे लग रहा है इसमें भी वो ना आ गई हो। आई होप ढंग की हो यार। मेरे को बस लग रहा है कि वो वाली कब निकलेगी, वो वाली कब निकलेगी, एंड वो स्पेशल कस्टमाइज्ड है। शिट, ये वही वाली है। तो मैंने ये वाली, देखो इसके अंदर स्टार है बट ये डिफरेंट है। तो मैंने भाई देखो जरा एक बार देखो, ये वाली तीनों सेम है। ये बहुत डिफरेंट है, अलग अलग साइड से मंगाई मैंने। बट यार कितनी, मेरे को कलर कॉम्बिनेशन इनका इतना पसंद आ गया था ना, मैंने सोचा मुझे मंगानी है भाई ये। तो अब मुझे लग रहा है और ना निकले, क्योंकि मैंने सर 3 से ज़्यादा तो नहीं मंगाऊंगी। 3 दिखाड़ा बट 3 नहीं है ऑब्वियसली पार्सल्स। तो हम चूज़ करते हैं। यार ये तो बहुत ही तगड़ी पैकेजिंग है। इसमें से पता नहीं मुझे ऐसे खचक कुचक करके ना जाने कहाँ से निकालना पड़ रहा है। कचरा देखो गाइस, लाइक बिहाइंड द सीन्स ब्लूपर्स, कचरा भर रखा है। मैं सबको ऑर्गेनाइज करके दिखाने वाली हूँ आपको इसी वीडियो में, बिकॉज मुझे लंबी वीडियोस खींचनी है। कुछ अच्छा हो, मैं इसी चीज़ का वेट कर रही थी। तो बेसिकली ये ना मैंने किचन से थोड़ा हटकर एक नेकलेस मंगवाया है। तो दिस इज दैट नेकलेस। मुझे नहीं पता इसके साथ क्या निकला है। तो बेसिकली ये नेकलेस की चेन है, क्यूट सी। तो ये काइंड ऑफ ना रोप वाली चेन होती है, वो है। मुझे बहुत अच्छी लगी थी। मेरे को तो सिर्फ चेन इतनी अच्छी लगी थी, बट मेरे को लग रहा था कि नेकलेस इतना अच्छा, जो उसका लाइक पेंडेंट है वो इतना अच्छा नहीं निकलेगा। बट बहुत क्रिस्टल वाला है ये। इसके साथ तो भाई ऐसा लाइक उन्होंने अलग अलग वीडियो में लाइक फ़ोटो में दिखा रखा था। सारे मैंने अमेज़ोन से नहीं मंगाए हैं यार, अलग अलग साइट से मंगाए हैं मैंने। तो बस कितना अच्छा लग रहा है। कोई भी ड्रेस पहनो कलर्ड, मैंने तो ब्राउन ले लिया तो इस लगेगा बिल्कुल ब्राउन है, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। लाइक इसमें ना शेड आ जाता है, कैमरा में आ नहीं रहा है, बट अगर हम इसको लाइक धूप पे रखेंगे तो होलोग्राफिक वाला आ जाएगा, जो कि मुझे बहुत कूल लगा है। इसके साथ पता नहीं ये क्या दे रखा है इसमें, लाइक बहुत क्यूट सा डब्बा है, डोम्स के रेजर में नहीं आता। ओके सो ये काइंड ऑफ मस्त, ऐसे मत देखो यार, चूरन खा लो। तो ये पता नहीं शायद इसमें लगाने का है। ओह शायद ये कुछ ऐसा है कि इसमें ये लगाना पड़ेगा, मुझे नहीं पता। ये कुछ अटैची सा सूट सा है, कुछ हैंगिंग है ये, मुझे नहीं पता। हो गया कुछ ऐसा है, मुझे नहीं पता यार। ये जो भी चीज़ है मैं इसको यूज़ करना सीखूंगी, बिकॉज ये मुझे नहीं लगता ये पेंडेंट है, तो गंदा लगेगा ये। और उस फोटो में था भी नहीं, आई थिंक सो कुछ है ही होल्डर इस काइंड ऑफ डब्बे को होल्ड करने के लिए और कुछ। तो इट्स वेरी गुड। की चेन से थोड़ा हट चुके हैं हम, इसको देखते हैं। अब मेरे को नहीं लगता कि और की चेन निकलेंगी, एंड मुझे नहीं पता यार। अब सिर्फ एक पैकेज, लाइक इसके अलावा एक पैकेज और बच रहा है। इतनी तगड़ी पैकेजिंग करके इन लोगों को तो अभी भी वो चीज़ नहीं आई है जो मैं आपको पे दिखाना चाहती थी। ओह शिट, ये टूटा हुआ निकला है। तो बेसिकली ये टूटा हुआ है, मैं इसको वापस तो नहीं करूँगी। ओह ये टूटा हुआ नहीं है, ऐसा ही है, तो खुला हुआ है। तो बेसिकली पता नहीं इसमें नॉट्स सी कुछ उलझा हुआ है, बट इट्स ओके। सो ये ना एक काइंड ऑफ ब्रेसलेट है, ऐसा वाला कुछ। मुझे नहीं पता, मैं फ़ोटो टैग कर दूँगी, लाइक इसकी लिंक टैग कर दूँगी, जो भी है ये। मुझे नहीं पता ये कैसे पहनते हैं, मैं पहनना सीखूँगी इसको, बट ये बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने ना बचपन में एक बारबी वाली मूवी देखी थी, द डायमंड कैसल, उसके अंदर यही वाला सेम लॉकेट था, उन्होंने इसी काइंड ऑफ रोप से बांधा हुआ था। तब से मेरे को था कि मुझे वाला लॉकेट चाहिए, और मुझे मिल गया ये वाला लॉकेट। और ये भी काइंड ऑफ, ओह ये तो ऐसे ही लग रहा है, अगर मैं इसको ऐसे रखूँ तो इसमें शेड्स चेंज हो जाएंगे। तो मुझे ये वाला चाहिए था और मुझे मिल गया, तो मैंने सोचा क्यों हम लें। वैसे मुझे शौक नहीं है, अब मैं वही वाली दोबारा बारबी मूवी देखूँगी ताकि मुझे थोड़ा इंटरेस्ट आ जाए। और पहले देखी थी यार, 3 महीने पहले। ओके मुझे नहीं लगता इसमें कीचेन है,
एक मिनट, वो कीचेन नहीं है तो मुझे स्पेशल चीज़ कैसे दिखाऊंगी। तो गाइस ये लास्ट है, इसके अंदर फिर पैकेज नहीं है और मेरा पूरा सेटअप कबाड़ा हो चुका है। मैंने सुबह ही सेट करा है, इतने दिन से मैं पड़ी हुई थी पस्त एकदम। ओके इट्स द टाइम। तो गाइस मैंने बोला था कि अब मुझे नहीं लगता और कीचेन निकलेंगी वैसे तो हमारा जैसे गिटार का, मेरे को लगा था ये गिटार बिल्कुल पीछे से एकदम काइंड ऑफ सेम लगते हैं। मेरे को लगा था ये गिटार है, तो ये गिटार नहीं है, बट ये भी प्रिटी है, हम इसको यूज़ कर लेंगे। ओके तो बेसिकली ये मेरे नाम की कस्टमाइज्ड है। लाइक उल्टा दिख रहा है मेरा नाम, ऐसे रखूँ नहीं, अगर मैं इसको उल्टा रख दूँ फिर तो और ही उल्टा हो जाएगा। अगर मैं लाइक लेट मी शो यू दिस। ओके गाइस फोटो खींच गई। सो आई जस्ट लव दिस, मुझे बहुत अच्छा लगा ये। कैन सी दिस, इसमें मैंने बटरफ्लाई लगवाई था एंड यू कैन कस्टमाइज योर नेम। तो मुझे बहुत अच्छा लगा था कि मेरे नेम का एक स्पेशल वो। मेरे को गिटार बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, बट इसका जो नाम है लाइक मेरे को इतनी सारी चीज़ें मैंने ली, मेरे को एक चीज़ पसंद नहीं आई जो इसका मुझे सबसे ज़्यादा क्रेज़ था कि ये अच्छी होनी चाहिए। मेरा बहुत गाइस ये मैं सोच रहा हूँ मेरे को कुछ अच्छा नहीं लग रहा है इस टाइम पे, मैं बड़ी आलस में हूँ। ठीक है तो मैंने कपड़े भी नहीं बदला है, मैंने बाल भी नहीं ढंग से बना रखे, मैं अभी सो के उठी हूँ बिस्तर से बेड से, और मैंने अभी भी पढ़ाई करी है तो मेरा बहुत दिमाग ख़राब हो गया दूर है। ठीक है तो ये हमारी किचन है। मुझे बिल्कुल इसका बैकग्राउंड जो है वो वुड वाला इतना अच्छा नहीं लगा कि गिटार वाला जो है, बट मेरा नाम है तो ऑब्वियसली अच्छा हो गया, चार चांद लग गए। तो अब गाइस मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहती हूँ। आपको ये सारी किचन अच्छी लगी या फिर मेरी बनाई हुई? तो ये ना मैंने स्नेक किचन का ट्रेंड देखा था, मैं एक और बनाने वाली हूँ इसी वीडियो में। क्या मैं बना सकती हूँ? अभी टाइम है यार, हम ना इनको भी वो करने वाले, ऑर्गेनाइज भी करने वाले, थोड़ा सा टाइम पास करते हैं। सो बेसिकली ये उनके लिए किचन मैंने बनाई है। वैसे मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगी किचन की, किचन DIY, एंड इसकी तो हम अनबॉक्सिंग ही रहने देते हैं, इसको ऑर्गेनाइज कर देंगे। तो मैंने खुद ही बनाई थी किचन, मैंने इसका शॉर्ट डाला, लाइक वो भूल गई यार, कोई बात नहीं, मैं ऐसी सेम टू सेम एक और किचन बनाऊंगी बट डिफरेंट कलर में, बिकॉज बारबी सीजन आ रहा है, बारबी का क्यों नहीं बनाए हम हैं। तो ये मैंने ग्रीन कलर में बनाई थी बिकॉज मुझे ग्रीन कलर के बीच ज़्यादा दिख रहे थे, एंड ग्रीन बहुत कॉमन कलर नहीं है किचन में, क्योंकि मैंने अभी तक जितनी भी खोली है उसमें से ग्रीन निकले ही नहीं है। लाइक डिटेल्स है ग्रीन बट होल ग्रीन नहीं है। तो मैं सोचा ग्रीन कलर की क्यों ना बनाते, बिकॉज मुझे ग्रीन कलर की भी एक चाहिए थी, क्योंकि मेरा जो टेबल मैट है, मेरे जो पेन्स हैं, सारी चीज़ें हैं वो ग्रीन है। तो मुझे अपनी टेबल पे जो मैं, वैसे आपको दिखेगा नहीं, जो मैं अपना स्टैंड रखती हूँ उस पर मुझे किचन लगानी चाहिए, और वो ये है। तो चलो हम इन सबको अपने हाथ ऑर्गेनाइज करके दिखाते हैं, बट 1 मिनट का। ओके गाइस लेट मी शो यू वन थिंग। किचन की दुकान खुल चुकी है, किसी को किचन चाहिए तो इधर आओ, सस्ते कम और तो ये मेरी सबसे प्यारी, लाइक ये वाली मैंने इसमें प्यारी में क्यों डाली है, ये मैं मिस्टर DIY लाई थी, मैं सोचा ये भी ऐड कर दूँ। अरे यार मैं अपनी भी ऐड कर देती हूँ, लाइक ये वाली बहुत प्यारी है, बट इसका हो कैसा है ना, छतरी वाली। मैंने सोचा रेनी सीजन है तो हम एक अम्ब्रेला वाली स्टाइल की, ऐसा नहीं ना पूरा अम्ब्रेला है बिल्कुल ही, मैंने वही वाली बनाई है यार। गाइस कैसी लग रही है मेरी किचन की दुकान। तो अब हम एक किचन में ऑर्गेनाइजेशन दिखाने वाली हूँ आपको, मेरे किचन ऑर्गेनाइजेशन। तो लेट मी शो यू सारी चीज़ों का ऑर्गेनाइजेशन। भाई लेट मी शो यू द बेस्ट एंड द फास्टेस्ट ऑर्गेनाइजेशन। ये देख रहे हो, ये है मेरा कीचेन का होल्ड। देखिए बहुत क्यूट सी बास्केट है जो मैं इसी के लिए लाई थी कि मतलब कीचेन से रखूंगी। तो पहले हमारी फरी कीचेन, हमारी गिटार किचन, हमारी बदनसीबी पता नहीं कौन सी, मुझे लग रहा है लकी किचन है, मैंने ये वाली मंगाई थी, लेकिन उसमें था लाइक एकदम मिस्ट्री किचन। तो ये लॉकेट हमारा, ये वाली किचन, ये वाली किचन, तो उसमें था कि एक लकी मिस्ट्री इंडियन किचन। तो मैंने सोचा भाई वाह ये क्या चीज़ है, इसको मंगाते हैं। लॉकेट्स में हम अपना ब्रेसलेट रख लेंगे, मैंने सोचा इसको मंगाते हैं, पता नहीं क्या चीज़ है, मेरे को लिटरली मुझे नहीं पता था कि नॉन एस्थेटिक किचन आ जाएगी, बट भगवान जी के तो हम इनको भी हम इसमें तो नहीं डालेंगे गाइस, तो जस्ट लेट मी शो यू द थिंग। ओके तो ये मेरी ड्रॉअर है जिसके अंदर सारी अपनी वाइप्स फेशियल वगैरह रखती हूँ, इसको हम अच्छे से रखेंगे।
नेल आर्ट जल्दी आने वाला है गाइस. ओके सो बाय गाइस. और अब मैं अगली वीडियो में जस्ट इसी के बाद मैं शॉर्ट पोस्ट करने वाली हूँ वीडियो बनाते हुए, की चेन बनाते हुए. तो बी रेडी फॉर दैट.